Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charanodayam Gopiyano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vāñcā kalpataru vaschaki pāsindu bhavacu Patitānaṁ pāvane bhavishnabhibhyo namo namah Mūkaṁ karoti vācālaṁ pangum langhaitvīrim Jatki pātavaham bandhi paramānanda mādhā Vrindāvai tulsire vaipiyāvai kesavasara Shabhakti Pade Devi Sattva Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Narancaiva Narottama Devin Saraswati Vaisam Tatu Jayo Mudira Sankirtane Krishna Katupadesha Gauriya Patrasya Pukasanecha Kadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varunna Dhyam Sada Paribhavagnam Avishtudoham Tithas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Bhitatiham Panodabal Vabatiputam Bande Mahapurusate Charuna Arvindam Jat Pada Pallavana Kajandamani Chatayam Vispurjita Kamabhikupavadushvadarsha Puranana Raghura Svasagura Sarmurti Saradhikamai Kadakivam Karusha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyad-daita-gada-dhara-siva-sadihi Gaura-bhakta-binda Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama Rama, Rama, Hare Ajānulambita hujau kanaka apadātu Saṅgītanai kapitaru kamalā yataksha Vishyāmbaru dhijavaru jugadharmapālu Bande yagatriyakaru karunā bhataru Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Pada Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanurupena sadhanaranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobham bhagam Narayana priyamanangamada paharam Varanasi purapati bhajavi shanatham Vāgī sajushu badane Lakshmīr jasacha bhakshashi Jasyāste hidaya sambhīt Pam nishingam aham bhaji Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare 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 Rāma, Hare Ram Ram Hare Hare Swabhira Varahastakare Samstuta Purushaha
na yat karno patho peto jatu namo gadagraja swabido varahost kharai sanstutah purusha pashu na yat karno patho peto jatu namo gadagraja Gauriya Goshtipati Sisila Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanta Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guruji ne bataye Nitya Sevyo Mayadhish Adakshaja Bhagavan अहेतुक प्रत्याता अव्यवहित सेवा करने से सौभाग्यवान जीव भगवान छोड़ के कोई खंड वस्तु अखंड वस्तु भगवान है ये छोड़ के दूसरा कोई चीज खंड वस्तु सेवा के लिए दौड़ेगा नहीं। गौड़ी गोष्ठीपति श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताए हमारा नित्य सेव्य वस्तु है मायाधीश अदक्ष जो वस्तु इस भगवान को अहेतु की अप्रतियता अव्यवहिता सेवा करने से आत्मा प्रसन्न हो जाता है। जयात्मा सुप्रसिद्धति अहेतु की अप्रतियता जयात्मा सुप्रसिद्धति सौभाग्यवान जीव उस समय भगवान का सेवा छोड़कर कोई खंड वस्तु का नाशवान वस्तु का सेवा के लिए दौड़ते नहीं वांछा अथवा इच्छा नहीं रखते। उस समय ऐकांतिक भक्तों का सेवाग्रहम करने का बहाने पे भगवान भी अपना भक्तों को सेवा करने के लिए दौड़ते हैं क्योंकि भगवान भक्तो भक्तिमान जिस समय वैकांतिक भक्ति आश्रय करके भगवान का सेवा के लिए व्यस्त होते हैं भक्त उस समय भगवान भी ने जो अपना भक्तों के लिए सेवा भक्तों का सेवा करने के लिए हर वक्त व्यस्त रहते हैं। अनन्नश्चिन्तयन्त ये जना मां प्रजुपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेम वहाम्यहम् ये सेवा में लगे रहते हैं। सो यही देखा जाता है कि निष्कपट प्रपन्न भगवत उपासक जो भगवत का भगवान को जो भगवान भगवान का जो उपासक जो निष्कपट है निष्कपट भगवान के साथ कोई स्वार्थ का संबंध कोई स्वार्थ का संबंध नहीं है। जैसे प्रहलाद महाराज कहते हैं ना हम आपका निरुपाधिक सेवक प्रभु हम आपका निरुपाधिक सेवक कुछ तो मांग लो मैं आया हूँ बर ले लो बर क्या करे ठाकुर जी आप मिल गया आपका दर्शन हो गया नहीं कुछ ले लो। बार बार कहते कहते ठाकुर जी का सम्मान देने के लिए प्रहलाद महाराज ने बताया जो ऐसा कोई वर दे दो जैसे हृदय में कामना वासना का कोई स्फूर्ति ना हो कामना वासना का ही कामना वासना का ही कोई स्फूर्ति ना हो ऐसा वर आप दे दो मेरे को जैसे कोई कामना वासना की इच्छा ना पैदा होए हृदय में। ये चतुर भक्तों भगवान का भक्तों इसका ऐसे ही कहना है भवतस्तु विनयवरम कामानम कामानम हृदय संग्रहो प्रहलाद महाराज कह रहे कामानम हृदय संग्रहो भवतस्तु विनयवरम कामानम हृदय संग्रहो भवतस्तु विनयवरम आपके पास ये प्रार्थना करता हूँ मेरा हृदय में कामना वासना कोई अंकुर ना पैदा हो जाए अंकुरोद्गम ना हो जाए ऐसा। इसीलिए भगवान भी
प्रहलाद महाराज को कह दिए कि कोई अगर मेरे को भक्त क्या है कैसा है कोई पूछे तो मैं तुम्हारा उदाहरण दे दूंगा, क्योंकि तुम जो हो मदभक्त प्रतिरूप दृक, मदभक्त हमारा भक्त कैसा होता है कोई अगर रेफरेंस पूछे तो मैं सीधा तुम्हारा नाम बता दूं, क्योंकि तुम हो मेरा मरा भक्तों में रेफरेंस दृष्टांत स्थल हो, मत भक्तो प्रतिरूप दृक, तुमको दिखाने से आदमी समझ जाएगा। देखो कोई टेंशन नहीं है, कुछ नहीं है, पूरा पूरा एकदम भगवान पर भरोसा रख के बैठा हुआ है, जो होगा सो होगा, सो भगवान अच्छा ही करें। बाहरी दृष्टि में भगवान का मंगलमय क्रियाक्रम कभी कभी दिखाई नहीं पड़ता, क्योंकि बद्ध जीव अपना स्वार्थ का बारे में सोचते रहते हैं, भगवान का हर क्रियाक्रम मंगलमय है ये सोच नहीं पाता, ये असंभव है। खंड वस्तु का सेवा करने का इच्छा तब पैदा होता जब पूर्ण वस्तु का सेवा ना हो। पूर्ण सुपूर्ण महादय पूर्णमेव अवश्य, ऐसा पूर्ण वस्तु पोपा जी कह रहे हैं। दो किस्म का सेवा ये अनंत ब्रह्मांड में है, दो किस्म का सेवा है, कैटेगोरिकली इट कैन बी डिवाइडेड इन टू पार्ट्स। एक है अधक्षज वस्तु का सेवा, एक है अक्षज वस्तु का सेवा। इस विषय में प्रभुपाद अक्सर कहते थे, बार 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 कहते थे कि कभी किसी का कानों में पड़े और चेंज हो जाए। काल कहा था ना, प्रभुपाद कहते हैं आप लोगों का सामने मेरा ये भिक्षा है कि कृपा करके आपका कान जो है हियरिंग ऑर्गन जो है ये मेरे को दे दो कृपा करके। दुनियादारी का कथा में व्यस्त रहते हो, हर वक्त बातें करते रहते हो, इससे कोई विश्राम नहीं है। सुबह 4-4:30 बजे अब पड़ोसी में बा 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 बात करना शुरू करते हो, इतना बातें कहाँ से आता है? है कोई काम नहीं है, आंखें खुला तो बातें शुरू कर दी। प्रभा जी कह रहे हैं कि मेरा ये विनती है आपका जो हियरिंग ऑर्गन है सुनने का जो श्रवणेंद्रिय है कृपा करके हमारा पास हवाले कर दो, क्योंकि मैं आस्था रखता हूँ साउथ पंथा में, वैकुंठ वाणी में मेरा अक्सर 100% मेरा विश्वास है। वैकुंठ वाणी में मैं आस्था रखने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को पता है कोई भी बदमाश हो कुछ हो अगर वैष्णव अपराध ना करे, कोई अपराध ना करे, पाप किया होगा, वैकुंठ वाणी का शोभन करे, सही जगह से वैकुंठ वाणी का शोभन करे, सोर्स ऑफ वैकुंठ वाणी इज साधुगुरु वैष्णव। साधुगुरु वैष्णव को अप्राकृत साउंड बॉक्स बोला गया है, केशव गोस्वामी में कहते हैं ये साधुगुरु वैष्णव अप्राकृत साउंड बॉक्स है, इसमें अप्राकृत जगत का जो वाणी वैभव है आते रहते हैं। आज जब वाणी वैभव कानों में पड़ा, अटेंशन कुछ घूम गया, नैशांग मोती स्थावत उरुक्रमांग स्पृशति, ये मोती जो है कभी भी भगवान के चरण में नहीं लगता। नई तत् मनो में तब कथा सुवैकुंठनाथ संप्रियते दुरित दुष्ट मशाधु तीव्रम कामातूरम हर्ष शोक भयशनार्थन तस्मिन कथम तब गति विमिश स्वामी धीमा। ये तो प्रहलाद महाराज द्वादश महाजनों में एक जन शिक्षा देने के लिए कह रहे, ये तो प्रहलाद महाराज का आरती है, प्रहलाद महाराज का आरती है अंतरात्मा, प्रहलाद महाराज हमारा शिक्षा के लिए कह रहे, हमारे दुष्ट मन जो है आपका कथा में नहीं लगता है, क्या करूं मैं, बिल्कुल नहीं लग रहा है आपका कथा में, लेकिन रास्ता तो एक ही है, रास्ता बांचने का रास्ता, मंगल का रास्ता तो एक ही है, जो आपका कथा कानों में पड़े और थोड़ा कानों में आए,
अप्राकृत जगत का कथा। और मेरा मन तो आपका कथा में लगता ही नहीं है, तो मन अगर लगता नहीं है तो कोई भी क्रियाकर्म करो, कोई भी क्रियाकर्म करो, अगर माइंड कोऑपरेशन नहीं करता है तो वो काम ही नहीं है। कोई काम किया कि लेकिन माइंड टोटली ऑफ था, वो होगा नहीं। कोई भी क्रियाकर्म करो उसका साथ मन का सहयोग नहीं होने से कुछ होता नहीं, उल्टा हो जाएगा। और प्रहलाद महाराज कहते नई सांग मत स्थापा दूर, हाँ देखो नई तत् मनो में तब कथा से वैकुंठनाथ वैकुंठनाथ, हे वैकुंठनाथ ये संसार सागर पार करने का तो रास्ता एक ही है कि आपका कथा जो है थोड़ा कानों में पड़े अपरागी जगत का। हमको अच्छा नहीं लगता आपका कथा, आपका कथा अगर अच्छा नहीं लगता तो मैं क्या करूं, आपके पास जाने का रास्ता ही बंद हो गया, क्योंकि आपके पास जाने का एक ही रास्ता है अपरागी तो वैकुंठ जगत का वाणी का श्रवण करना। साधु संग कृष्ण नाम यही मात्र चाय, संसार जीनी त्यार कोनो वस्तु ना है। साधु संग में कृष्ण नाम नई शांति स्थापित उरुक्रमांगिंग बोला था ना, तब तक भगवान का चरण का भगवान चरण भगवान का चरण कमल का जो महिमा है तब तक बद्ध जीव स्पर्श नहीं कर सकता जब तक साधु संग ना हो। साधु संग मतलब परमांश कोई गुरु वैष्णव का चरण धूलि से जब तक अभिषेक अपना अभिषेक ना हो जाए, जब तक गुरु वैष्णव का चरण रज से चरण धूलि से चरण रज से अपना अभिषेक ना हो जाए तब तक मंगल का कोई रास्ता ही नहीं खुलने वाला है। प्रभुपाद कह रहे हैं कि दो वस्तु है, एक है अक्षय वस्तु एक है अदक्षय वस्तु, इस विषय में बहुत चर्चा की। प्रभुपाद का विनती है दया करके आपका हियरिंग ऑर्गन श्रवण इंद्रिय और मेरे को हवाले कर दो, और जड़ जगत का जितना सारी बातें हैं ये सब बंद करो, सारे नाशवान बातें नाश कर देगा ये जड़ जगत का जितना सारे बातें मेटेरियल साउंड हमको नरक में ले जाने वाला, ये इतना जड़ जगत का बातें जो है ये सुन के क्या करें। इसलिए जड़ जगत का वाणी से विश्राम लेके अपराकृत वैकुंठ जगत का वाणी का चर्चा करने के लिए महाजन लोग प्रभुपाद भक्तों तो सारे हमको आदेश दे रहे हैं, विनती कर रहे हैं ऐसा ऐसा रास्ता पे चलो तो कोई समस्या नहीं होगी। ऐसा है साधु गुरु वैष्णव का उपदेश, ऐसा है हर वक्त प्रभुपाद कह रहे हैं। पहले चर्चा ये है कि अदक्षज वस्तु अक्षज वस्तु, अदक्षज वस्तु क्या चीज़ है, ये तो बार बार सुनते रहते हैं अदक्षज वस्तु, लेकिन अदक्षज वस्तु है क्या, इसका डेफिनेशन क्या है। श्री जीव गोस्वामी पाद जी महाराज इसका उत्तर दिया है, उत्तर दे रहा है, अधकृत अक्षज ज्ञानम तथा इंद्रियज ज्ञानम जैनो इति अदक्षजम। अधक्षज उसको बोला जाता है अधकृत अक्षज ज्ञानम, जिसका सामने जड़ जगत का जो शब्दों का जो जितना सारे जोलूस है जितना सारे पावर है सब कुछ भी नहीं, जड़ जगत का साउंड का भी पावर है, शक्ति तो है ही है, शब्द जड़ शब्दों का भी शक्ति है, आदमी को भड़का देते हैं उल्टा रास्ता पे ले जाते, शक्ति नहीं है तो कैसे करे, शक्ति नहीं है तो लड़ाई कैसे लग जाते हैं। सास ने एक छोटी सी बात कह दी बस लग गया आग लग गया संसार में, तो कहाँ से शब्दों का तो ताकत तो है ही है, शब्दों का ताकत है, जड़ जगत का शब्दों का भी ताकत है, थोड़ा सा बातें कह दिया हैं, किसी दो देश का अंदर में दो एक छोटा सा बात छेड़ गया, छोटा सा बात चाइना समझो कि ये कंट्री हमारा कंट्री और जो भी है बस लग गया भाई, एक बात ही काफ़ी है, तो शब्दों का ताकत नहीं है, कौन बोल रहा है,
शब्दों से तुम अनंत ब्रह्मांड कंट्रोलिंग हो रहा है, यहां तक कि ग्रह तारा नक्षत्र जो उसका भी एक एक साउंड है, एस्ट्रोनॉमी में बताया, होल वर्ल्ड इज कंट्रोल्ड बाय साउंड वाइब्रेशन। इसमें दो चीज है, एक प्राकृत शब्द है अप्राकृत शब्द, अप्राकृत शब्द जो है वो वैकुंठ शब्द है। अधक्ष जो वस्तु का बारे में ये बताया गया, अधक्षित अक्षज ज्ञानम तथा इंद्रिय जो ज्ञानम जेनो इति अधक्ष, अधक्ष जो वस्तु उसको बोला जाता है जिसके द्वारा जड़ जगत का जितना सारे अक्षज अक्षज ज्ञान आज विचार बुद्धि सबको लात लगा के नीचे फेंक के अपना स्व महिमा स्वराट स्वराट स्व महिमा में विराजते रहते विराजमान रहते हैं। अधक्षित तो अक्षज ज्ञान जो खैसिल नासवान ज्ञान है इसको एकदम लात लगा के नीचे फेंक दे, फेंक के अपना महिमा में जो ज्ञान विराजमान है ये अधक्ष जो वस्तु होता है। अधक्षित अक्षज ज्ञानम तथा इंद्रिय जो ज्ञानम जेनो यदि इति अधक्षजम, ये अक्षज वस्तु है, अधक्ष जो वस्तु है ये, और अक्षज वस्तु है जो नाशवान वस्तु है, इसमें सारी दुनिया दौड़ रहा है। खंड वस्तु का सेवा करने से अनंत काल चले जाए फिर भी शांति स्वस्ति नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलने वाला। इससे प्रहलाद महाराज से लेकर सर बार जितना सारे साधु महात्मा हैं सारे याद दिलाते हैं हर वक्त, हे जीव सुनो। यहाँ तक कि सुखदेव गोस्वामी तो गाली दे दिए, सुखदेव गोस्वामी तो यहाँ तक कि गाली दे दिए, परमहंस बाबा है कोई कुछ चाहत नहीं है कुछ नहीं है, परमहंस श्रेष्ठ है, वो भी गाली दे दिए विषय लोगों को। सीड़ो बराहोष्ट खरे संसूत पुरुष पशु न याद कर्ण पथो पेतो या तो नाम गदाग्रज, जिसका कानों में भगवान का कथा गया ही नहीं, जिसका कानों में नौजद कर्ण पथो पेतो, पथो पेतो मतलब है नौ, नौ माने ना, यद जिस कानों में पथो उपेतो, पथो उपेतो एक साथ, उपेतो माने पहुंचा नहीं, रास्ता गया नहीं उसका कानों में, जातु नाम गदाग्रज भगवान का नाम गया ही नहीं जिसका कानों में, वो तो कुत्ता का बराबर बीड़ बीड़ खाने वाले बिष्ठा खाने वाले स्व बड़ा अन कुत्ता है, बीड़ो बड़ा हो शुअर है और ओष्ठ है कांटा खाने वाले, कांटा जानते हो ना कैक्टस, दुनिया उसको छोड़ के भागते हैं और कैक्टस को खाते आराम से, क्या मजेदार खाना है। दुनिया में अजीब सा सृष्टि है भगवान का। चौ बीड़ बरा खरई गाधा है संस्कृत पुरुष, इन लोगों के द्वारा संस्कृत पुरुष है वो तो पुरुष ही नहीं है, पुरुष पुरुष मतलब विष्ठा, पुरुष मतलब आदमी जिसमें जीवात्मा विराजते हैं। केशव कुसुमा तो वो पूरी नहीं है, पुरुष केशव कुसुमा का कहना है, बाप रे बाप किसी को छोड़ता नहीं, बाप रे बाप। तो सौ बीड़ बड़ा हो खरई संस्तुत पुरुष पशु, ये तो पुरुष पशु द्विपदे चतुष्पद, भागवत में बताया, हाँ तो है तो आदमी, देखने में आदमी है लेकिन इसका क्रियाकर्म भावना चिंता ये देख के लगता है कि पशु से भी अदम है, क्रियाकर्म से लगता है कि पशु से भी अदम है, तो पशु भी ऐसा नहीं कर सकता। तो इसको नाम दिया गया भागवत में द्विपदे चतुष्पद, है तो द्विपद, दो हाथ है दो कान है दो पैर है ठीक ही है, लेकिन द्विपदे चतुष्पद वो पशु से भी बढ़कर है। भक्तों लोगों का कहना है सुखदेव गोस्वामी और हर
महात्मा लोग ये कहते हैं, जो पक्का महात्मा लोग, हे जीव तुम भूल गया तुम भगवत सेवक हो, तुम भगवान का सेवक हो, ये बात भूल गया तुमने। ये जगत का साथ तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है। अरे मूर्ख, ये दुनिया का साथ रिश्ता जोड़ के बैठा हुआ है आराम से। अरे ये दुनिया का साथ कोई रिश्ता तुम्हारा है नहीं, लेकिन तुम रिश्ता जोड़ के बैठे हुए हो, कैसा मूर्ख है। देखो जिस भगवान का साथ रिश्ता तोड़ा नहीं जाए, चाहे जितना भी इवोल्यूशन करो, आंदोलन करो, है ना, नारेबाजी करो, द्वितीय हवे करते हवे, बिस होगा नहीं, इसे चलेगी नहीं। किसी भी हालत से जिस भगवान का साथ रास्ता तोड़ा नहीं जाए, चेष्टा भी करे तोड़ा नहीं जाए, क्योंकि ये परमानेंट रिलेशन है। नित्य सिर्फ आविष्कार करना जरूरी है, भगवान का बात है, भक्तों का बात है सुनकर आविष्कार करना है, तो इटर्नल रिलेशनशिप है ही है। सिर्फ इसको आविष्कार करना कि मेरा साथ भगवान का अनंत काल का रिश्ता है। जैसे एक बच्चा हैरा गया बचपन पे, एक बच्चा हैरा गया था बचपन पे पिता का साथ, उसका और कोई मुलाकात हो नहीं पाए पिता का साथ, पुत्र बिछड़ गया, लेकिन पुत्र और पिता का जो संबंध है, ज्ञान दो है, ये तो किसी जगह गया नहीं, वो तो यही है। पुत्रों का हृदय में है मेरा पापा का, और पिताजी का हृदय में है मेरा पुत्र है, ये भावना का तो कोई अभाव नहीं है। भले ही पुत्र खो गया, संबंधों का विनाश नहीं हो सकता। जैसे कृष्ण भोली से जीव अनादि बहिर्मुख, ये तो ठीक ही है। अतएव माया तारे दया संसार आदि दुख, ये तो ठीक है। कृष्ण का भूल जाना ठीक है, भूल गया, लेकिन रिश्ता जो है पक्का रिश्ता है, ये भूलने से भी भूला नहीं जाएगा, ये परमानेंट रिलेशन है। इसलिए संत महात्मा लोग बार बार सुखम इंद्रियकम दैत्या देहो योगे न देही नाम सर्वत्र लभते यस्मा यथा दुख्यम अजत्नता। हे मूर्ख, हे दोस्तों, बात यह है हर जन्म में विषय मिलता है। सुखम इंद्रियकम दैत्य, सुख मांगते हो ना, हर जन्म में सुख मिलता ही है। पशु पंक्षी का सुख है, देवता लोगों का सुख है, गंधर्व लोगों में सुख है, सुख तो है ही है, लेकिन सुखों का जो डेफिनेशन है थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है। सब मेटेरियल सुख, ये जड़ जगत के लेकर भूर भुवा स्वा महायन तपो सत्व लोग जो है नीचे, अतल बीतल तलातल पाताल सुतल सब कुछ जो है, जितने जिनचे सब जगह सुख बोल के चीज है। सुखम इंद्रियकम दैत्या देहो योगे न देही नाम, क्या बोली महाराज कहाँ था, गोली महाराज को पूरा भेज दिया सूतल में, बोली महाराज को सूतल में भेज दिया ना। अरे सूतल में भी भोग है, यहां तक के लिखा है सूतल में बोली महाराज का ऐसा वैभव है जिसका साथ स्वर्गराज इंद्रो का वैभव का तुलना नहीं किया जा सकता, इससे भी बढ़कर। अब पूछो क्या बात है, ये सूतल में भेज दिया भगवान, भले जाओ उधर, जाओ उधर रहो और मनंतर दूसरा मनंतर में तुमके इंद्रो बनना है, ठीक है, चलो ठीक है, वो बात तो देख लेंगे, लेकिन अभी जो है तुम सूतल में जाओ। लेकिन सूतल में लिखा हुआ है, सूतल में ऐसा वैभव है कि स्वर्गराज इंद्र महाराज का सोच का बाहर है, तो सुख सुख तो हरवत है। ब्रह्म लोक में जाओ, ब्रह्मा का लोक में जो, वहाँ देखो तरह तरह का सुख विच आनंद है, सिर्फ सुख का एंजॉयमेंट का थोड़ा डेफिनेशन है अलग अलग, लेकिन सुख है, सब मेटेरियल सुख। प्रहलाद महाराज कह रहे सुखम इंद्रियकम दैत्या देहो योगे न, किसी देहो को प्राप्त कर लोगे अपना कर्मफल का अनुसार, तभी विषय भोग, तो विषय भोग एंजॉयमेंट ऑफ विषय इज ए मस्ट। लेकिन संत महात्मा लोग ये विषय एंजॉयमेंट कभी नहीं करते, क्योंकि ये फांसी का फंदा बन जाएगा। श्री बामन जी महाराज कहते थे, काल भी उठाया था बात को, इंसानियत सबसे बड़ा चीज है, इंसानियत सबसे बड़ा चीज, इंसानी नहीं बना पैजामा,
तो कैसे हम साधु बनेंगे? तो सन्यास का बेस ले लेंगे, हो जाएगा, आचार्य बैठ जाएंगे चेयर में, हैं? इंसानियत सबसे बड़ा चीज है, अगर इंसानियत नहीं है तो कुछ भी नहीं है, पशु का बराबर है, अभी बताया वो कहां जाए। इसीलिए प्रहलाद महाराज जी बताया, सुखम इंद्रिय गम दैत्या देहो जोगे न देह, कोई भी देह पकड़ लो कर्मफल के अनुसार, कोई भी देहों में चलोगे आप, उसी जोनी में भी भोग है, एंजॉयमेंट है। सुखम इंद्रिय गम दैत्या देहो जोगे न देह, सर्वत्र लभ्यते, सब जगह मिलता है, चाहे नरक में जाओ वहां भी एंजॉयमेंट है ना, एंजॉयमेंट जाओ, शराब का प्याला होगा होगा, एन नाचती हुई एन नाचने वाली होगी, सब है एंजॉयमेंट, सब नर्क है। प्रहलाद मैं इसलिए कह रहे हैं कि कोई भी जोनी में जाओ वहां तरह तरह का एंजॉयमेंट है, इसके लिए बेचैनी प्रकट करना ठीक नहीं है, क्योंकि ये बड़ा बात नहीं है, हर जोनी में मिलेगा, किंतु भगवान मिलना मुश्किल है, भगवान मिलना बहुत मुश्किल है। इसलिए गुरु वैष्णव हर वक्त कहते हैं, देखो हे जी, तुम्हारा साथ भगवान का नित्य संबंध है, ये दुनियादारी का चीज आदमी का साथ कोई संबंध और नाश्ता रीत नाश्ता है ही नहीं, तुम्हारा कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन इसी का साथ पक्का रिलेशन बना के बैठा हुआ है। और जो भगवान का साथ नाता तोड़ा नहीं जाए, रिश्ता तोड़ा नहीं जाए, उसका ही साथ नाता तोड़ के बैठा हुआ है, ऐसा बुद्धिमान मानस है, हर आदमी सोचता है मैं बुद्धिमान हूं। तुम हरि का सेवक हो, भगवान का सेवा करो और कुछ नहीं करना, दूसरा कुछ करने जाओ तो तुम्हारा हृदय में आंख पैदा हो जाएगा, बहुत मुश्किल। हरि सेवा छोड़ के दूसरा कुछ करने जाओ वो जलते रहेगा हृदय, क्योंकि इसमें सेटिस्फेक्शन आता नहीं। सब वही पुंग सांपरो धर्मो यतो भक्ति रथक्षजे अहेतु की अप्रतिहता जयात्मा सुप्रसिद्धति, जयात्मा सुप्रसिद्धति, सामान्य प्रसन्नता नहीं है, प्रसन्नता का ग्रेड भी है, कुछ मिल गया कुछ हो गया प्रसन्नता है, लेकिन जयात्मा सुप्रसिद्धति, इसमें सुप्रसिद्धति बोला गया, इसीलिए ये प्रसन्नता का, ये प्रसन्नता का पीछे कोई अप्रसन्नता अमानसिक कोई पनिशमेंट कुछ नहीं है, अशांति नहीं है, छुपा हुआ है इसमें, और कुछ नहीं है, अशांति शांति। सब वही पुंसम परो धर्म, इसको ही परो धर्म बोला गया, एब्सोल्यूट धर्म, अध्यक्ष जो वस्तु का सेवा, सब वही निश्चित में वह पुंसम, सब वही पुंसम परो धर्म, परो धर्म हो गया। यतो भक्ति अध्यक्ष जी, भगवान का भक्ति अहित की अप्रतियत, भगवान का भक्ति अध्यक्ष जी वस्तु में, काल भी बताया था, प्रभुपाद कह रहे हैं भक्ति इज नॉट लॉटरी। ये सोचो कि महाराज ठीक है भक्ति राज्य में नाम लिखा लिया, चलो होगा होगा नहीं होगा देखा देखा जाएगा, ऐसा नहीं। इट इज नॉट लाइक लॉटरी, इट इज अ डेफिनेट यू नो आउटकम। जब सिंसियरिटी है भक्ति मतलब सेवा, और सेवा का भगवान सेवा का तो फल मिलेगा, जब भी भगवान भक्त लोग मांगता नहीं सेवा का क्या फल, हम सेवा का कोई फल मांगता ही नहीं, फिर भी आएगा भक्त लोग का। सो निश्चित परिमाण जान रखना, जान के रखना, मिलावटी भक्ति के द्वारा कभी भी फाइनल गोल कृष्ण प्रेम प्राप्त हो नहीं सकता। हर वक्त चुनौती दे रहे हैं, वार्निंग दे रहे हैं गुरुवर को, गुरु वैष्णव है जीव, भगवान का सेवा का नाम लेकर चलो गुरु जी का भी सेवा हो जाएगा, मेरा भी हो जाएगा, क्या है मेरा, गुरु जी तो सहारा है,
गुरु जी का सेवा हो जाएगा, फिर भी मेरा भी हो जाएगा थोड़ा, ये कोई सेवा नहीं है। सब वही बनिक हो, प्रहलाद मा कह रही ये बनिक है, बिजनेसमैन है, सब वही निश्चित अमेव, ये बनिया है, ये भक्ति नहीं मिल सके। जो बनिया इंस्टीट्यूट है ना, जितना सारे दुनिया में बनिया इंस्टीट्यूट, गोड़ी मठ छोड़ के किसी बाप का हिम्मत नहीं भक्ति लाए, गारंटी है। सो अपना एंजॉयमेंट के लिए व्यस्त मत हो, अपना आत्मीय परिजन लड़का लड़की बीबी बच्चा सबको के एंजॉयमेंट के लिए व्यस्त हो तो ये सेवा नहीं है। भगवत सेवा सोचोगे तो बहुत गलती होगी। भगवत भक्त तो चतुर होता है, बहुत जे जॉन कृष्ण जैसे है चतुर। भगवत भक्त तो कैन चीट यू ऑल, कृष्ण भक्त तो शैतान है शैतान। इन बंगाली कृष्ण भक्त इज द शैतान ऑफ शैतान, शैतान है शैतान। कृष्ण भक्त तो शैतान नहीं है, लेकिन शैतानों का शैतान, उसका शैतान बदमाशी हटाने के लिए वो हर वक्त व्यस्त रहता है। जब हर पल भर में हर वक्त हर टाइम पे मैं भगवान का संतुष्टि विजन के लिए व्यस्त हो जाऊं, चाहे जिस अवस्था में रहूं, ये है सिद्ध अवस्था। हर वक्त कृष्ण सेवा करने से गुरु वैष्णव गुरु गौरांग संतुष्ट हो जाता। गुरु गौरांग गंधर्व का एक ही बात है, गुरु गौरांग गंधर्व का गिरधारी लाल, ऐसा करके बताया गया। हर वक्त विचार होनी चाहिए, इंसानियत सबसे बड़ा चीज है। अगर इंसान ही नहीं बना तो साधु कब बनोगे, ये बामन गोस्वामी महाराज कहते थे। निष्किंचन महाराज का बात को उठाया था, ये हम लोग तोता का मापिक थोड़ा शास्त्र मुखस्थ कर लिया। तोता जैसे कोई शब्दों का कोई ज्ञान नहीं है, लेकिन मुखस्थ कर सकता। तोता का शब्दों का कोई ज्ञान नहीं है तो पढ़ा लिखा नहीं है, कोई व्याकरण का कोई ज्ञान नहीं है, लेकिन शब्दों को मुखस्थ कर सकता, ऐसा मापिक निष्किंचन महाराज कहते थे। कोई अगर शास्त्रों का मुखस्थ कर लिया, अपना कोई अनुभव है ही नहीं, वो बाजार में गया कथा बोलने, सावधान हो जाए, संसार देख रहे हो कैसा आफत है संसार में, सब कह रहे, और खुद ही संसार में डूबे हुए हैं, खुद का कोई ठिकाना नहीं है। गृह मेधा असंकीर्तन मेधा, प्रभुपाद दो बात कहते थे अक्सर, अगर मठ में रह के भी संकीर्तन मेधा पैदा नहीं हो पाया, अगर मठ में रह के भी संकीर्तन मेधा पैदा नहीं हो पाया तो क्या बात का है, क्या होगा। संकीर्तन मेधा, गृह मेधा मतलब आज संसार में रह के हम संन्यास ले लिया, हम बाबा हो गया, कुछ भी हो गया, लेकिन अंतर में अगर चाहत है, कामना वासना है, तब तक क्या होगी, तब तक कोई रास्ता नहीं है। कामना वासना जब तक रहे तब तक कोई कोई रास्ता नहीं। प्रभात कहते थे अगर मठ में रह के मठवासी होके पैसा का चिंता है, हर वक्त इकट्ठा करने के लिए लगे, कौआ का माफिक। माधव गोस्वामी महाराज कहते थे लेटर में हमने छपाया था तीर्थ महाराज जी का किताब पे, बम शिला भक्ति विद्या, माधव गोस्वामी कह रहे देखो हम लोग भजन नहीं किया, कुछ नहीं कर पाया, फिर भी भगवान इतना सारे चीज दे दिया, क्या कुछ नहीं दिया। शिला माधव गोस्वामी महाराज कहते थे देख ले ठीक से, भजन अभी किया ही नहीं ठीक से, कुछ नहीं किया, फिर भी इतना सारे रहन सहन खान पीन बैठना बैठना और जाना सोना सब व्यवस्था कर दिया। अगर भजन करे तो क्या कुछ नहीं दे सकता, बिना भजन भजन अभी तो भजन नहीं है, भजन जानता नहीं हम, फिर भी भगवान इतना सारी चीज दे दिया। और सोचो तो सही, अगर सही भजन करे तो भगवान क्या कुछ नहीं दे सकता, भागवत में है ना। अद्वैत गोसाई भी कह रहे गौतमीय तंत्र में,
भगवान अपने को बिक्री कर देता भक्तों का पीछे, ऐसा बात है। तो अदक जो है ऐसा बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात है ये। गृह मेधा असंकीर्तन मेधा, संकीर्तन मेधा जब तक हृदय में पैदा ना हो जाए, संकीर्तन मेधा, संकीर्तन मेधा जब तक पैदा ना हो जाए हृदय में, तब तक नंगापन समाप्त नहीं होने वाला। संकीर्तन मेधा जब तक हृदय में पैदा ना हो पाए तब तक नंगापन समाप्त नहीं हो पाएगा। गृह मेधा बना रहे, संकीर्तन मेधा पैदा होने से बात छूटी। संकीर्तन मेधा आ गया मतलब गुरु वैष्णव का अनुगत्य में और वाणी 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 के अनु नाम संकीर्तन वाणी वैभव का सेवा में लग जाएंगे, हो जाएगा। तोता जैसा मुगुस्त करते रहते हैं शास्त्रों का बोली, शब्दों का ज्ञान नहीं, अनुभव नहीं, कुछ नहीं है, सिर्फ मुगुस्त कर लिया, खुद को पता नहीं। तुम उपदेश दे रहे, संसार दो दिन का है, सब कुछ है, खुद का ही पता नहीं, खुद संसार में डूबे है, उल्टा सीधा कर रहा है, और दूसरे को उपदेश दो दिन का संसार है, क्या होगा, कुछ नहीं है, जाना तो यही है। ये सब उपदेश के द्वारा कुछ मंगल नहीं हो पाएगा। हमारा भगवान श्री कृष्ण का उपदेश जो है, देखो गुरु का काम किया। ऐसे तो विचार करे महिमाए गुरु कृष्ण एक कुरीवान, महिमा ग्लोरिफिकेशन अगर विचार किया जाए गुरु कृष्ण एक कुरीवान, लेकिन कृष्णो विश्वनाथ चक्रदेव आता है ना साक्षाधरित समस्त शास्त्री, ये कृष्ण ही है। गुरु ने फर्क है, गुरु और कृष्ण में फर्क समझो मत, फिर भी फर्क है। वो प्रियत्व, प्रियत्व अभिन्न, वो इतना प्रिय है, जैसे उद्धव को होता है, उद्धव तुम में हम में कोई फर्क नहीं है, मुझ में या तुम में कोई फर्क नहीं है, महाभागवतों में मैं उद्धव हूं। अच्छा हाँ, महाभागवत भक्तों में मेरा नाम अगर वैभव लिया जाए तो मैं उद्धव हूं। अच्छा ऐसा बात है, फिर भी अलग। भगवान और गुरु जब भी अभिन्न है, फिर भी अचिंत वेदावेद विचार के द्वारा प्रतिष्ठित है। इसमें गुरु का उपदेश के द्वारा, गुरु का सेवा के द्वारा ही एकमात्र मुक्त संग परम भजेत। ये तो भगवान का नाम के बारे में बताया गया, और इसका बारे में और बताया गया महिमाए गुरु कृष्ण एक कोरी मान। कृष्ण जब भी गुरु नहीं है, गुरु बलदाव जी महाराज है, फिर भी बलदाव जी और कृष्ण में कोई तो फर्क नहीं है। इसलिए कृष्णम बंदे जगत गुरुम बोला है। क्या कृष्ण गुरु का काम किया? और किया तो है, अर्जुन का सामने देखो इतना बड़ा गुरु का काम किया है, और तरह तरह का विचार बताया, और अंतिम में अपना महिमा बताया, और अर्जुन का पहले अच्छा नहीं लगा क्योंकि इतना सारे कड़वा बात, और सुनते सुनते कभी कभी और ठीक है, फटकार भी लगा है, उसका बाद धीरे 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 सुनने का मन कर रहा है, और बाद में चल के बताया जो आपका ये बातें सुनकर मेरा तृप्ति नहीं हो रही है, और वह बताओ थोड़ा। तो कृष्णम बंदे जगत गुरु में ये बात भी ठीक है, जब भी गुरु तो गुरु ही है, कृष्ण गुरु रूप पकड़ के आते, फिर भी महिमा है गुरु कृष्ण एक करीमा। काल चर्चा का था, धीरे धीरे भगवान अपना महिमा आदि और सारे भक्ति का विषय कैसे कैसे क्या करना है, और केशु केशु भावेशु चिंतयसी, ये सारे उत्तर देते देते आता ये आप, ये अनंत ब्रह्मांड है जो दिखाई पड़ता है और दृष्टि का बाहर भी है, इन किन किन चीजों में आपको कैसे कैसे भावना करे, क्योंकि फ्रिकल माइंड है, फ्रिकल माइंड है, बैठता नहीं मन,
माइंड कैन नेवर गो वैकेंट, मन खाली नहीं जाता, कुछ ना कुछ भरे, सिर्फ माइंड को खाली करने का प्रयास प्रचेष्टा ये जो है नादान प्रचेष्टा है। मन को खाली करने का जो प्रयास प्रचेष्टा है नादान प्रचेष्टा है, इसमें कामयाबी नहीं मिलेगी, क्योंकि मन कभी खाली नहीं जा सकता। ऐसा कर सकते हो कि मन को खराब घटिया चीज है अच्छा चीज देके रिप्लेस कर सकते हो, ये कर सकते हो, लेकिन मन को वैकेंट कर दो संभव नहीं। जैसे वायुमंडल को, एक वायुमंडल का एक स्थान घेर लो, पूरा एयर प्रूफ कर लो, उसके बाद सक्शन मेसिंग देके मोटर लगा के पूरा खाली करो वायु, खाली करते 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 कहां तक जाओगे, लेकिन पूरा खाली नहीं हो पाएगा। पूरा खाली न्यूटन ने परीक्षा किया था, न्यूटन बचपन में पढ़ा था, न्यूटन परीक्षा किया, पूरा खाली नहीं हो सकता, समथिंग रहेगा। तो मन का भी खाली करना संभव नहीं है, लेकिन महाप्रभु ने दिखाया रिप्लेस करो, संकीर्तन करते चलो साधु संगे, और देखना मन काबू में आ जाएगा। असंशयो महाबाहो दुर्निग्रहम चलम अभ्यासे न तु कंती वैराग्य न चाहिए। डिटैचमेंट काम ऑटोमेटिकली, अभ्यास जो जरूरी है वो भी अपना मनमानी नहीं है। भगवान उपदेश दिया इसलिए भगवान गुरु का काम किया, और काल ऐसा यहां तक चर्चा हो पाया था, काल यहां तक चर्चा हो पाया था। अक्षरानाम अकारोस्मि द्वंदो समासिकस्य च, अक्षर मतलब खर और अक्षर, अभी बताया था थोड़ा टाइम पहले, खर खर मतलब खैसील, अक्षर माने जो क्षय होता नहीं अक्षर। तो अक्षरानाम मकारोस्मि, अकार अक्षरों में मैं अकार हूं, द्वंद समासिकस्य च, समास दिगु समाज हैं, द्वंद समाज फॉलो, तत्पुरुष समास कोई अगर व्याकरण पढ़ा है तो इसको पता है, तरह तरह का समास है। समास मतलब दो अलग अलग सेंटेंस है उसको जोड़ के एक बनाना समास, संधि दो समास दो शब्दों मिलके होता है समास, थोड़ा व्याख्या होता है समास मतलब व्याख्या। जो भी है अक्षरानाम सकल अक्षर का अंदर में अकार हूं, अकारोस्मि, आहार अक्षरानाम अकारोस्मि एन द्वंदो समासिकस्य च, समास मैंने भाग करना, दो शब्द को जोड़ देना। और उसका बाद भगवान कह दिया कि अहो मेवाक्षयो काल धाता अहम विश्वतो मुखम, अहम एवाक्षयो कालो, पहले भी बता चुके बहुत बार कि काल अखंड काल है, काल को डिवीजन करना संभव नहीं है बिल्कुल। और कालों का प्रभाव से तोता, जो लोग तोता पक्षी है तोता बन के बैठा हुआ है, उसका काल का प्रभाव से बाहर जा नहीं सकता। महाकाल का जो प्रभाव है, क्योंकि उसका शब्दों ज्ञान नहीं है, वो मुखस्त कर लिया शब्दों उतना ही जानता है, शब्दों को मुखस्त करना शब्दों का अनुभव जानना दोनों एक बात नहीं है। और प्रभुपाद कहते कि शब्दों का विद्वत रूढ़िवृत्ति, प्रभुपाद कहते थे अक्सर शब्दों का विद्वत रूढ़िवृत्ति, शब्दों का अज्ञ रूढ़िवृत्ति,
शब्दों का अज्ञ रूढ़ी वृत्ति, शब्दों का विद्वत रूढ़ी वृत्ति, शब्दों का अज्ञ रूढ़ी वृत्ति उदाहरण दे दिया, जैसे कि संसार बोल दिया। संसार बोलने से आदमी का आनंद लगता है, और संसार कौन न बहुत आदमी को बोलने सुना है, यहाँ तक कि ब्रह्मचारी भी बोला महाराज, उसका भी अंदर में संसार का ख्वाहिश है, बोला ख्वाहिश है। संसार सुनने से अच्छा लगता है, क्योंकि वो लोगों के लिए संसार जो है मेटेरियल संसार, ये एक जगह अनोखा जगह है, वहाँ मजा मस्ती मिलेगी, सब कुछ मिलेगी। और ये संसार शब्दों कोई पक्का संत महात्मा सुने तो चौंक जाए, क्या संसार, ये भीति कारण है, भय का कारण है। संसार में कण कण में अगर भगवान का अनुभूति है, अद्वैत ज्ञान अनुभूति, तब तो कोई बात नहीं। अगर ये अनुभूति नहीं हो पाई तो मुश्किल। संत महात्मा का संसार सुनने का साथ साथ संसार चक्र कदनाद गसतम पनुथम, प्रहलाद महाराज कह रहे, प्रहलाद महाराज कह रहे, प्रभु हम कुछ नहीं डरते हैं। निसिंग चौदशी, चौदशी में चर्चा हो पाएगा, अभी टाइम नहीं है। प्रभु हम कुछ नहीं डरते हैं, आपका ही आपका जो भयंकर जो रूप है ये भी नहीं डरते। अरे क्या बात है, ब्रह्मा शंकर सारे डर रहा है, बरे हम डरते नहीं है। लेकिन हम डरते हैं संसार चक्र कदनाद ग्रसतम पनीतम, ये संसार को डरता हूं मैं, ये संसार इतना भयंकर है। संसार का स्वरूप अगर यूनो किसी को पता चले, माया देवी का चक्का चल रहा है इधर, डर के मारे बेहोश हो जाएगा। संसार नहीं चाहिए। अहनातर्थ करना निशिनी सयाना नाना मनोरथ धिया खण भगन निद्रा दैव हतार्थ रचना ऋषयो योपी देवा जुष्माद प्रसंग विमुखा यो संसरंती जुष्माद प्रसंग जुष्माद जुष्माद प्रसंग विमुखा यो संसरंती। संसार, संसार में कौन आता है ठाकुर जी, बड़े संसार में हरि विमुख, संसार में हरि विमुख जन, जो जो हरि से विमुख है वो संसार में आते रहते हैं। और जो संत महात्मा लोग संसार में पैदा होता है आता है, ये एक नहीं है, एक जैसा नहीं, बाहरी दृष्टि में एक जैसा लगता है। भगवान से विमुख है जो, ये संसार में मायादेवी संसार में पटक देते हैं, जो भगवान से विमुख है मायादेवी उसको संसार में पटक देते हैं, जा उधर जा, संसार में पटक देते हैं। और भगवान का चाहत है सब जीव उद्धार हो, मेरा सा संकीर्तन में लगे, और मायादेवी उल्टा काम कर रहे हैं, जब भी कर रहे हैं सृष्टि स्थिति पलय साधन शक्ति रेखा छाए वजस्व भुवना ने विवृत दीर्घा इच्छानुरूपम अपी जस चेष्ट से सा गोविंदमादि पुरुषम तमाम भजम। जब भी मायादेवी गलत काम कर रही है फिर भी भगवान का आदेश है, बहिरंगा शक्ति तो क्या करे। जुष्माद जुष्माद प्रसंग विमुखा यह संसरंती, जुष्माद प्रसंग विमुखा यह संसरंती, संसरंती इसका माने क्या है व्याकरण में, संश्री श्री मतलब गमन, संसार में गया है मतलब संसार उसका परमानेंट जगह नहीं है। संश्री, संश्री मतलब संसार में गमन हुआ है, गम धातु, संश्री उसका डिस्प्लेसमेंट हुआ है। जीवे स्वरूप जो है नित्य कृष्णदास ये पक्का स्वरूप है, लेकिन माया के द्वारा प्रभावित हो क्या ऐसा हालत, अनादि कर्म फले परिभवार नव जले ना देखी तोरी बारे ना देखी उपाय, अनादि कर्म फले
পরিভাবার নব জলে না দেখি তরিবারে না দেখি উপায়। উসকো ক্রস করকে যায় উসকা কোই উপায় নেই দিখ রা হ্যায় ভগবান কহাঁ যায়। যুষ্মত প্রসঙ্গ বিমুখা ইহ সংসারন্তি উসকা সংসার হতা হ্যায়। और गृह मेदा संसार मेदा जिसका वृद्धि हो गया तो उसका संसार पार होने का कोई सवालत है नहीं। और संकीर्तन मेदा पैदा हुआ तो संकीर्तन बस मुक्त करा देगा। साधु साधु संगे कृष्ण नाम यही मात्र चाय संसार जीनित आर कोनो वस्तु ना है। तो इधर जो चर्चा हो रहा था जो जैसे निष्किंचन महाज कहते थे एक तोता को मुखस्त कर दिया मुखस्त करा दिया शिकारी आएगा जाल बिछाएगा ले जाए उसको कोई प्रैक्टिकल आइडिया नहीं जाल क्या चीज होता है शिकारी कौन है उसका फंक्शन क्या है और पकड़ के ले जाना इसका मतलब क्या है वे शब्दों साउंड टू साउंड वर्ड टू वर्ड मुखस्त कर दिया। ऐसा ही है साधु संतों में जो पक्का साधु है वो जो भी बात बोलते हैं ये अनुभव के द्वारा प्रेरित होके बिना अनुभव का बात वो कहते नहीं है इसलिए इसको हरिकथा बोला जाता है। आई बात समझ में। जो संत महात्मा है पक्का वो अनुभव के बातें कहते थे जो अनुभव का अंदर नहीं है वो कहते नहीं आता ही नहीं। तो था जैसे मुखस्त कर लिया लेकिन शब्दों का कोई ज्ञान नहीं है शब्द कर दिया मुखस्त शब्दों का मुखस्त कर दिया लेकिन साउंड का शब्दों का क्या अर्थ बैठेगा इसका माने क्या है ये ज्ञान नहीं इसलिए खोद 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 बोलते रहते हैं वो तोता शिकारी आएगा जाल बिछाएगा पकड़ के ले जाएगा लेकिन खोद शिकारी आया जाल बिछाया उसको पकड़ के ले गया। तो इसीलिए ये तो है यू नो ये तो है हमारा ये इतिहास है हमारा भजन समाज का ये इतिहास है नहीं तो इतना मंगल नहीं तो इतना मंगल होने का कोई रास्ता ही नहीं था। जहाँ हमारा गुरुवर्ग शिला भक्ति तो माधव गोस्वामी महाराज भक्ति और श्रीधर गोस्वामी महाराज किशोर अरे अमंगल का क्या रास्ता क्या है। हम जैसा छोटा सा एक कीड़े मकोड़े हमारा लिए फॉरेनर लोग कहते हैं अरे महाराज आपका साथ रहने से माया बिल्कुल असंभव है कैसे पकड़ेगा हम बोले इतना विश्वास है तेरा बोले हाँ हम जैसे कीड़े मकोड़े हैं हमारा लिए उन लोगों का इतना विश्वास है कि बाबा का साथ रहे तो माया स्पर्श नहीं कर सकता दूर की बात है कुछ नहीं कर सके इतना विश्वास है। तो ये महात्मा लोग जो गया हमारा गुरुवर्गो भक्ति तो माधव गुस्सी महाराज आओ सारे सब गया क्या उन लोगों का संग रहते हुए कैसे माया पकड़ सकता बताओ फिर भी तो पकड़ा ना कैसे पकड़ सकता है ऐसा महापुरुषों के साथ रहते हुए माया कैसे पकड़ सके फिर भी तो पकड़ा पकड़ा ना कैसे पकड़ सकता बताओ। मेंटली इफ आई कैन स्टे विद गुरु वैष्णव 24 घंटा अगर गुरु वैष्णव का साथ मेंटली हम रह सके इसमें पतन का कोई सवालत है नहीं है नहीं। सागर महाराज बोल के एक साधु था हमारा गुरु भाई ज्येष्ठ गुरु भाई भक्ति तो माधव गुस्सी में आ गया सागर माँ चले गए बहुत दिन हो गया बहुत प्यार करते थे और जौसरा सिपाट पे रहते थे चागदा। एक दिन में बहुत सारे ये सब संत महात्मा लोग ने हमारा जो भंडार है ये लोगों से लिया हुआ है अपना कुछ नहीं है ये लोगों से भंडार तित्त महाराज जी कुछ कहा भाति महाराज सारे ये भंडार बामन गुस्सी महाराज सारे भंडार है हमारा अपना कुछ नहीं है खाली है मैं जो भी है। महाराज एक दिन कह रहे हैं जे हमारा भारती महाराज और सारे महाराज है इतना उसका पर्सनालिटी था जो ये कोई भक्त अगर गप कर रहे हैं देखा दिख गया कि भारती महाराज एकदम दौड़ लगा के घर में चला गया। हम जैसा कीड़े मकोड़े हमको देख के फौरना लोग भागते थे मठ में ऐ लड़की कोई बात कर रही है कोई जनानी ए देखा ऊपर से ए भाग एकदम ऐसा नियम बना दिया था बस आंदोलन शुरू हो गया
स्वाधीनता संग्राम आंदोलन शुरू हो गया। और क्या, अब स्वाधीन हो गया देश, कुछ भी करो, अब कौन रुकेगा, चलो कोई बात नहीं। सागर महाराज कहते थे एक दफे हमारा एक गुरु भाई, अरे अच्छा भजन करते थे, बड़े मोटा मोटी करते थे, बस उसका बाद इतना अभिमान है उसका अंदर में, अपराध कर दिया। अपराध करते करते अपराध यहाँ तक चला गया कि वो मठ छोड़ के चला गया बाहर, और मठ का सामने आके सिगरेट पीते थे, चाय पीते थे, मठ ऐसा करते थे अपमान करने के लिए साधु गुरु वैष्णव को, बूट लगा के टाई लगा के ऐसा गाली देते थे साधु को। अंतिम में उसका ऐसा हुआ, ऐसा एक बीमारी हुआ कि घर से भी उसको फेंक दिया, घर से फेंक दिया। और तो बालीगंज स्टेशन में पड़ा रहते थे, अब कभी कभी आते भूखे भूखे रहते थे, आके गिर गिरा के कहते थे महाराज मेरे को थोड़ा प्रसाद दे दो, महाराज मेरे को सोदा। अब महाराज कहते थे प्रसाद क्या करेगा तू, प्रसाद देके तू क्या करेगा, प्रसाद तो जरूरी है नहीं तेरा, प्रसाद मतलब कृपा, तू तो प्रसाद फेंक के चला गया, लात लगा के चला गया, तो प्रसाद तू क्या करेगा। मैंने अपना जिंदगी में ऐसा बहुत देखा, अभिमान के मारे चला गया और ऐसा ऐसा करके वो एकदम कहाँ तक जाए, गिरते गिरते महाराज गिरने का भी एक तो गिरने का भी स्ट्रैटेजी है, कहाँ गिरेगा, यहाँ तक चला गया, वहाँ से गिरने का कोई जगह ही नहीं, ऐसा नीचा। तो ऐसा होता है, तो प्रभुपाद जी का कहते थे, प्रभुपाद जी अक्सर कहते थे कोई शब्दों का विद्वत रूढ़ी वृत्ति, किसी शब्दों का अज्ञ रूढ़ी वृत्ति, शब्दों का सामान्य माने हैं और शब्दों का गहरा माने हैं। जैसे हम संसार ये शब्दों देख के समझाया, अज्ञ रूढ़ी वृत्ति के द्वारा अरे संसार नहीं करेगा तू कहाँ जाएगा, हाँ हाँ संसार करेंगे, शादी करेंगे, हो गया वो संसार का माने जो है उसका, भाई ये इतना तक बैठ गया कि साधु करना, एंजॉयमेंट करना और कमाना और भोगना, यही तो माने हैं ना। अरे ये संसार शब्द का अर्थ जो है संत महात्मा का सामने कहो वो तो चौंक जाए, प्रहलाद महाराज चौंक गया, बोले प्रभु संसार चक्र कदनाद ग्रसतम परिदम, हाँ ना हम विभेमी, हम आपका ये भयंकर रूप को भय नहीं करते, भय तो डरते नहीं हो, नहीं नहीं हम संसार चक्र कदनाद, ये जो भयंकर जो संसार का गति है, अंधापन कब हटेगा, अंधापन कब हटेगा, कब तक अंधापन रहेगा, जब तक गुरु वैष्णव को सम्मान नहीं करेंगे, जब तक गुरु वैष्णव को भगा देंगे मठ से हैं, तब तक अंधापन कैसे जा सकता है। ज्ञान का मालिक तो वो है, ज्ञानांजन सलाह क्या, असाधु का साधी पॉलिटिक्स का खेला खेलो, कहाँ तक जाओगे, मैक्सिमम आचार्य बन जाओगे, इतना घटिया काम करने का बाद भी तुम आचार्य बन जाओगे, मेरे को मालूम है, इतना कर सकते हो, इतना हिम्मत तुम में है, मेरा इतना विश्वास है, लेकिन इसका बाद कहाँ जाओगे, कहाँ तरक्की, यहाँ तक है मेटेरियल प्रेस्टीज, मेटेरियल ऑनर, उसका बाद कहाँ जाओ, विचार वाले कोई आदमी नहीं, सब गया, विचार वाले आदमी दुनिया में रहा नहीं है, तो है छुपे हुए है, परिचय नहीं देते, कोई जाने परिचय देते क्या फायदा, वो तो गाली देगा, हटा देगा, पॉलिटिक्स करेगा, हरी का तो बंद कर देगा, ठीक है चलो कोई बात, तुम्हारा मर्जी है, तुम स्वाधीन हो जाओ। संसार का जो भयंकर स्वरूप है ये देखने का बाद, कोई अगर ज्ञानी व्यक्ति, हमारा पुरी में रहते थे, पुरी में रहते थे, हम प्रभुपाद का शिष्य है, भूल गया, हर बार मेरा साथ बात करते थे, बहुत प्यार करते, नाम भूल गया, क्या की प्रभु सतीश, की प्रभु सतीश प्रभु ने क्या, भूल गया, पुरी में रहते थे। ये इतना सीधा बात कहते थे, शास्त्रों का श्लोक प्रोग नहीं कहते थे, शास्त्रों का श्लोक प्रोग नहीं कहते थे, इतना सीधा बात, जैसे कि भक्ति जो माधु गोस्वामी महाराज मेरा गुरुजी है, चलो कोई बात नहीं, और किसी आदमी को ठीक, किसी आदमी को समझा रहे जैसे कि उसका वैराग्य पैदा हो जाए, इतना तर्क दे रहा है, इतना तर्क दे रहा है, इतना शास्त्रों का युक्ति दे रहा है,
फिर सतीश प्रभु क्या नाम भूल गया उसका, अरे बड़ा फेमस, मेरा साथ बहुत कुएं का पार में बैठे रहते थे, गप करते थे, बहुत सुंदर मीठा व्यवहार वाले प्रभुपाद का शिष्य है, और मेरा गुरुजी के साथ तो महाराज जी के साथ रहते थे, माधु गोस्वामी महाराज के साथ। और एक दिन बताए कि महाराज माधव गोस्वामी महाराज मेरा गुरु भाई उसको शास्त्रों का युक्ति बता रहे थे, और वो जो है वो इतना गाधा है, शास्त्रों का बात समझते नहीं उतना। तो मैंने माधु गोस्वामी महाराज को बोला, गुरु भाई आप अगर इजाजत दो तो मैं कुछ कहें हैं, आप अगर इजाजत दो तो मैं कुछ कहें उसको। ठीक है आप कहो, मेरा टाइम तो गया इतना टाइम। आज इतना सीधा दो चार बातें कहना शुरू कर दिया तो इसका समझ में आया गया शास्त्रों का कठिन बात है। इसीलिए जिस सभा में हरिकथा बोलना है, पहले जो असली वक्ता जो है भगवत भक्त हो, ये वंदना करना करने का समय में उसका हृदय में पता चल जाता है। ये कोई मैजिक नहीं है, आदमी समझेगा मैजिक है, मैजिक नहीं है ये। ऑटो वंदना करे ना, वंदना करने के साथ का हृदय में रिफ्लेक्टेड हो जाता है। यहाँ ऐसा किस्म का श्रोता बैठा हुआ है, श्रोता बैठे रहते, इसी मुताबिक हरिकथा का चालू हो जाएगा। और ये हमारा ये बोलना शुरू कर दिया सीधा, दो चार बातें सीधा एकदम, इतना बातें कहाँ, सीधा दो चार शब्द बनने के बाद उसका हृदय चेंज हो गया। बोले वाह ठीक ही तो बात, अरे बोले एक आदमी जैसे हमारा तीर्थ गोस्वामी महाराज नित्य पार्षद है माधु गोस्वामी महाराज का, फिर भी लीला करके दिखाए। बोले एक दफे महाराज जी एमए पास किया कलकत्ता यूनिवर्सिटी, सब कुछ किया, बैरिस्टरी पढ़ने का है, तो आर से इसका साथ देखा हो गया। अब वो बैठा के नज़दीक, अपना सामने नज़दीक बैठा के जुक्ति देना शुरू कर दिया। अरे तुम आंग में छलांग लगाता चाहते हो, क्यों क्यों पढ़ाई करे, और थोड़ा पढ़ाई तो करो, कर लिया और क्या, गुरु सेवा करने तो अच्छा है, उससे बढ़कर तो कुछ नहीं है। अब तो बैरिस्टरी पढ़ने जा रहे हो, अरे हम लोग आइन से डरता है, और तुम बैठोगे वहाँ, ओ महाराज ये खून किया, इसने रेप किया, ये सब सुनते रहोगे, अब विचार करते अब पैसा आएगा, यही ना काम है, पैसा ही तो आएगा, अब दिन रात बैठ के सुनोगे, ये खून खराबा किया, ये डकैती किया, ये मर्डर कर दिया, ये सब सुनोगे। इससे अच्छा हरिनाम संकीर्तन गौरंग मप का अच्छा नहीं है, बताओ तो। हाँ हाँ महाराज ठीक बताया, ये हम आँख में छल्ला लगा लेके जा रहा है, क्या करें, ये सब बैरिस्टर बन के हैं, बैरिस्टर बन के क्या होगा दुनिया का आदमी, बैरिस्टर साहेब इतना ही तो कहेगा ना, और क्या, और जलते रहेंगे दिन भर, ये आते रहेगा शिकायत। महाराज इसका विचार उतारो, किसी को फांसी का फंदा में चढ़ाओ, किसी को जेल में डाल दो 12 साल। ओ महाराज नहीं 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 ऐसा हम नहीं करेंगे, आप जो कह रहे वही करेंगे, घर से भागेंगे हम। अब ठीक है भाग, सचमुच महाराज भाग के आ गया तित्त महाराज जी सचमुच आ गया तित्त हमारा भक्ति तो माधु गोस्वामी महाराज चरण में, गुरु जी हमको बचा लो आप हैं। हाँ हो गया, और कहाँ बैरिस्टरी हुआ, कहाँ चला गया। तो संत संघ में साधु संघ का महिमा इतना अपार है कि दो शब्दों में सब कुछ हो जाता, ज़्यादा बोलने का भी दरकार नहीं है। आज जिसका अपराध है उसका तो होगा नहीं है, जिसका अपराध है उसका होना मुश्किल है, अपराध के द्वारा हृदय कठिन बन जाता है। जो भी है शब्दों का रूढ़ी भी सब अग्रूढ़ी व्यक्ति वृत्ति और शब्दों का विद्वत वृत्ति, इसका बारे में थोड़ा बताया। और अभी अहम एवा क्षयो कालो, बहती हुई जो काल है, इसका बारे में चर्चा पहले किया था। टाइम का डिवीजन जो है संभव नहीं है, टाइम का डिवीजन संभव नहीं है। टाइम कैसे समझ, टाइम तो इट्स अ फ्लोइंग फैक्टर, टाइम इन्फिनिटी पीरियड से अनंत काल से बहती हुई आ रहा है, इसको कैसे बांधे। भले महाराज क्या करे, हमारा समाज संसार, हमारा समाज संसार का सुविधा के लिए, हमारा समाज संसार का सुविधा का लिए हमने इसको डिवीजन बना लिया। जैसे
एक बरस 12 महीना भाग कर लिया, उसका बाद उसमें दो पक्ष रहता है, शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष। इसके बाद सप्ताह हफ्ता भाग कर लिया, हैं शनि रवि सोम मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनि रवि, हैं ये सब भाग कर लिया, डे कर दिया। और वैष्णव लोगों का विचार अलग है, वो जरा सब तो कहते नहीं है। तो इसका बात क्या किया, इसको घंटा में तोड़ दिया, घंटा का बाद उसको मिनट में तोड़ दिया, सेकंड में तोड़ दिया, सेकंड के बाद लव में तोड़ दिया। अर्थात शब्दों को डिवीजन काष्ठा परा सारे बहुत सारे हिसाब है, मैं जानता भी नहीं उतना, इंटरेस्ट नहीं है इसलिए पता नहीं किया उतना। जो भी है इतना तो जाने कि टाइम फ्लोइंग फॉर इन्फिनिटी पीरियड, जब कुछ नहीं था शास्त्र बोलते हैं तब टाइम भी नहीं था। एक कैसा बात है महाराज, अरे हाँ जब कुछ नहीं था तो समय नहीं था, बाहरी दृष्टि में समय नहीं था, लेकिन समय तो था अंदर में भगवान है। जब कुछ नहीं है तो ये जो अखंड काल समय जो है भगवान महाकाल रूप में इसको हरण करके बैठ जाते हैं। अब जब सृष्टि का समय हो और प्रकटित हो, सृष्टि संसार भी अनादि है, लेकिन जब कुछ नहीं है तो दिखाई नहीं पड़ता संसार, ऐसा ही है। माया भी अनादि है, जीव भी अनादि है, ऐसे चलते रहता है। सो अहम एव अक्षयो कालो धाता अहम विश्वतो मुखम, विश्वतो मुखम, विश्वतो मुख अर्थात चतुर्दिग मुख विश्व, विश्वतो मुख चारों ओर, विश्वतो मुख का एक एक आदमी एक एक किस्म का अर्थ किया है, लेकिन विश्वतो मुखो इसका अर्थ होना चाहिए। जैसे हमारा ये ब्रह्मा जी ने स्तप किया था ना, वो क्या मंत्र, ओम सहस्र शीर्षा सहस्रपाद सहस्र गुरु, ये जो श्लोक है इसमें विश्वतो मुख माने अनंत ब्रह्मांड में कहाँ भगवान का आंखें नहीं है, कहाँ भगवान का नजर नहीं है, विश्वतो मुखम। अहमेव अक्षय काल, हम ही अक्षय काल हूं, धाता अहम विश्वतो मुखम। और धाता अहम बोलने से धाता का मतलब है विधाता, और असली विधाता तो भगवान है, और धाता ये माने के द्वारा या ब्रह्मा को समझ लो ठीक है, चलो कोई बात नहीं, धाता अथवा सर्वतो मुख धाता, सर्वकर्म फल विधाता ईश्वर, ये भी समझ में लाओ। और धाता ये मीनिंग के द्वारा अगर ब्रह्मा समझो ठीक है, ब्रह्मा का चारों ओर चारों दिशा पे इसका मुख बन गया था, चारों दिशा पे मुख बन गया था ना। अच्छा धाता अम विश्वतो मुखम, इसका माने जो है दूसरा माने बताया सबसे अच्छा है, वो क्या है, सर्वतो मुखो धाता अर्थात सर्वकर्म फल फल विधाता ईश्वर, जिसका हर जीवों के ऊपर नजर है। विचार बताए तो ये बात सच्चा है, हर हर जीव नजरबंदी है। वो सोचते रहे कि पागलपंती, मैं स्वाधीन हूं, कोई नजर देने वाला नहीं है, मैं स्वाधीन हूं, नहीं, भगवान का नजर का अंदर है, हैं? भगवान का नजर का सीमा में, जहां भी जाओ जैसे भी करो कुछ भी करो उठपटांग। तो सर्वत्रो हर जगह भगवान चारों ओर भगवान का मुख है, ये माने, चलो ठीक है। तो ये काल का अगर डिवीजन नहीं होता तो कैसे पता चलता, अच्छा हुआ विज्ञान ने भाग कर दिया, शास्त्रों ने भाग कर दिया, टाइम को पता चलता है कि ऐसा ऐसा टाइम चल रहा है, ऐसा क्या, ठीक है कोई बात नहीं। अगले श्लोक में भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं, अर्जुन देखो मृत्यु सर्वो हरस स्व अहम उद्भवश्चो भविष्य भविष्य भविष्यताम, मृत्यु सर्वो हरश्चहम उद्भवश्च भविष्य भविष्यताम, कीर्ति ही शीर बाका
च नारीनाम श्रुतिर मेधा धृति क्षमा। क्या बताया भगवान? भगवान कह रहे हैं संहर्ता, संहर्ता संहार करते हैं ना, संहर्ता गणों का अंदर में, संहर्ता गणों का अंदर में सर्वो संहारक मृत्यु, मैं मृत्यु हूं, मैं मृत्यु हूं। भविष्य प्राणी गणों के लिए आमी उद्धव स्वरूप, भविष्य में जो आएगा उसका उद्धव कैसे, उद्भव माने, उद्भव माने तैयारी होगा, नया शरीर लेके प्रकट हो जाएंगे। भविष्य प्राणी गणों के लिए मैं उद्धव, उद्भव स्वरूप, उद्भवन स्थान। नारी गणों के अंदर में मैं कीर्ति हूं, श्री बाक श्रुति मेधा धृति क्षमा, ये सब मेरा परिचय है। नारी गणों के अंदर में कीर्ति हूं, श्री हूं, बाक हूं, श्रुति हूं, मेधा धृति क्षमा, समझा? कीर्ति लक्ष्य धृति सेवा तुष्टि पुष्टि ईला बहुत सारे हैं है। इधर विभूति में भगवान बताया नारी गणों के अंदर में मैं कीर्ति हूं, श्री हूं, बाक हूं, श्रुति हूं, मेधा धृति क्षमा। ये सारे जो है धर्मपत्नी है, ये सारे धर्म पत्नियां हैं, धर्म का बहुत पत्नी है, 26 पत्नी जो भी है। चलो कोई बात नहीं, अभी आगे चलकर बता रहे भगवान, प्रिहत सामो तथा साम नाम गायत्री छंदसा महम मासा नाम मार्ग शिष्यो अहम ऋतु नाम कुसुमा करा। क्या बताया? सामवेद का बारे में तो पहले चर्चा हुआ था, अभी ये विभाग करके बताए तो अहम साम नाम साम वेदोक्तो मंत्रो गणों का अंदर में बृहस्म छंदोसाम छंदो दिगर मध्य में गायत्री हूँ, मासानम कुसुमा करो माघ शीर्षो अग्रान मासु में, ऋतु नाम ऋतुगण ऋतुगणों का अंदर में मैं इन बसंत ऋतु हूँ, कुसुमा करो बसंत काल। ऐसे भगवान विभूति अपना विभूति के बारे में बताते रह गए। बृहस्म मंत्र द्वारा इंद्रो, ये बृहस्म एक मंत्र है सामवेद में जिसका द्वारा इंद्रो का तोषण, इंद्रो का तोषण किया जाए। बृहस्म मंत्र द्वारा इंद्रो सर्वेश्वर रूपे स्तुत हो, ये इंद्रो सर्वेश्वर नहीं है लेकिन वेदों में कभी कभी ऐसा आता है, कभी अग्नि का स्तुति है, इंद्रो को ब्रह्म बताया गया। इसका कारण कुछ नहीं है, एक ही कारण है, सारे इंद्रो वरुण आदि जितना सारे देवता का आख्य करें बताया गया, सारे भगवान से अभिन्न, ये भगवान पर ब्रह्म परात्पर से अभिन्न, ये विचार लगा के किया गया। नहीं तो वेदों में पाठ करने जाओ तो हजारों देवता का नाम आता है, वेदों का ऋचा में कभी इंद्रो का प्रशंसा कर दिया, कभी वरुण का, कभी पवन देव का, ऐसा नहीं है। जैसे किस आदमी का अंदर में भगवान का भर हो जाए उसको महसूस होता है कि मैं भगवान हूं, समझा? किसी का अंदर में उसका आविर्भाव हो जाए, आवेश हो जाए, तो उसको लगेगा मैं भगवान हूं। ऐसा ही इंद्र है, वरुण है, ये सब जो बताया गया ये सब भगवान से अभिन्न विचार विचार लगा के ही बताया गया। अगर इंद्र अलग सा देवता है, वरुण अलग सा देवता है, अलग सा सुप्रीम लॉर्ड है तो होगा नहीं, कैओस हो जाएगा। तो मंत्रों के द्वारा इंद्र सर्वेश्वर रूप में स्थिति है इस समय, ये भावना है इंद्र परब्रह्म परात्पर भगवान से अभिन्न है, ऐसा है। अरे मोक्ष प्रतिपादक है इसलिए इसको श्रेष्ठ बताया गया। बृहत सामो तथा साम नाम साम विदु का अंदर में बृहत साम मैं हूं, और छंदो का अंदर में छंद्रो
Gayatri Chanda, Anushtap Chanda, Chanda. Chanda means rhythm. Jiske dvara paath kiya. Sujanar budharadito paadu jugam jugadhar madhu. Ye alag hai. Alag sa ek chanda hai. Aur Gayatri Chanda hai, ye hai, wo hai, sari chanda hai. Chanda hai. Alag alag chanda hai. Ye Gayatri Chanda mein, Chanda ka andar mein, main Gayatri hoon. Bhagwan bata rahe hai, कि छंदों का अंदर में मैं गायत्री हूं ये समझ रखना। गायत्री छंदसाम अहम अहम छंदसाम अहम गायत्री मासानम मास के हिसाब में मार्ग मार्ग शीर्ष हो और ऋतु नाम कुसुमा कर बसंत काल हूं ऋतु राजा बसंत काल है ठीक है चलो कोई बात अलग अलग किस्म का विभूति बता रहे भगवान। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं दूतम छलयताम अस्मि तेजो तेजस्वी नाम हम। ये जो दूत कीड़ा होता है ना दूत दूत कीड़ा गैम्बलिंग ये दूतम छलयताम अस्मि छल धर्म में छल विषय में मैं दूत हूं मालूम है ना बलदाव जी महाराज साक्षात भगवान है इसको भी धोखाबाजी दिया रुक्मी है रुक्मिणी का बड़े भाई इसके बाद धोखाबाजी किया बलराम जी जीता है वो बोले हारा है बार बार बलराम जीत रहा है बोला हारा है और उसका बाद खिल्ली खिल्ली लगा के कह रहे हैं अरे जूयम आप लोग जो है वो गो गोचारण करना शोभा देता है आप लोग कैसे ये तो राजा का खेल है हत एक दिया एकदम एक एकदम अपना हल हल उठाया एवं चप्पा दिया वॉलीबॉल वॉलीबॉल में जैसे चप्पा देता है ना एक चप्पा दिया बह चकनाचूर हो गया बदमाश कहीं का आकाशवाणी हो रहा है बलदाव जी जीता है नहीं जीता है लड़ाई लगा दिया बदमाश और उल्टा हंसी हंसी उड़ा रहा है बलदाव जी महाराज वो कृष्णों को भी छोड़ता नहीं दिया चकनाचूर कर दिया बेटा बदमाश कहीं का तो ये दूतम छलायताम अस्मि छल धर्म में मैं दूत हूं मैंने अपना जिंदगी में देखा है पूर्वाश्रम में कितना कितना इंपॉर्टेंट लोग जुआ खेलते खेलते सब नाश कर दिए दूर से देखा सुना है ऐसा कोई संबंध नहीं था जुआ खेलते खेलते सारे सारे खत्म कर दिया महाराज पूरा दुकान गया कारोबार गया इतना बड़ा कारोबार दुकान गया कारोबार गया फिर उसी दुकान बिक्री कर दिया उसी दुकान में नौकरी ले लिया समझो क्या तकदीर का खेल है उसी दुकान को बिक्री कर दिया दक्षिणेश्वर में एकदम टेंपल का सामने इतना बड़ा दुकान है दो दुकान को बिक्री कर दिया जुआ खेलते खेलते उसका उसी दुकान में नौकरी ले लिया पाँच सौ रुपया महीना उस जमाने में 500 रुपये का बड़ा मूल्य था जो भी है तो दूतम छलयताम अस्मि तेय तेजस्वी नाम हम तेजस्वी व्यक्तियों का अंदर में तेजस्वी व्यक्तियों के अंदर में मैं तेज हूं समझ लेना आज जयो अस्मि व्यवसायो अस्मि सत्वम सत्वताम हम फजो बोलो वंचना कारीगर मध्य मैं दूत कीरा गैम्बलिंग हूं दूत कीरा मैं तेजस्वी गण में तेज हूं विजयी पुरुष गणों के अंदर में मैं जय हूं कैसे आपने बता दिया मैं जय किया मैंने प्रचार कर दिया अरे तुमने क्या प्रचार किया भगवान ने करवाया तुमने किया विजयी पुरुष का जय मैं हूं तुम प्रतिष्ठा लेने के लिए व्यस्त मत हो तुम्हारा जो जय हुए जय हुआ है ये मेरे कारण पक्का संत महात्मा में ये समझते हैं विजयी पुरुष के अंदर में मैं जय हूं उद्योगी एंटरप्रेन्योरशिप एंटरप्रेन्योरशिप होता है ना आदमी लोगों के ये जो एक तो अंदर में प्रेरणा आता है मैं बिजनेस खोलेंगे फैक्ट्री खोलेंगे हैं ये खोलेंगे वो खोलेंगे सब ये जो उद्योगी पुरुष के अंदर में मैं ही हूं उद्यम उद्यम मतलब उत्साह चलो कर लेंगे फैक्ट्री खोल लेंगे एक अरे हो जाएगा 2000 लोग नौकरी मिलेगा लेबर का हो गया उद्योगी पुरस्कार मैं उद्यम हूं ये जो उत्साह है कर्म का उद्यम है मैं हूं
और सात्विक पुरुष का अंत में सत्वगुण मैं हूं। अर्जुन ये पता कर लेना, ऋषि नाम वासुदेव है, उसमें ऋषि वंशों में मेरा परिचय है, मैं वासुदेव हूं। आ पांडवा नाम धनंजय हो, पांडव का अंदर में मेरा नाम है धनंजय। अर्जुन तू मैं हूं, मैं ही तू हूं, समझा। पांडवा नाम धनंजय, ये विभूति बल है। ऋषि नाम वासुदेव अस्मि, पांडवा नाम धनंजय हो, और मुनि नाम उपी अहम व्यासहा, मुनिगणों में मैं व्यासदेव हूं। और कवि नाम उषना कवि, मैं कवि नाम उषना कवि, उषना मतलब शुक्राचार्य, कवि नाम उषना कवि। और पुजारियों में बताया था बृहस्पति, और कवियों में उषना कवि मतलब शुक्राचार्य को बताया। देखो भगवान का क्या खेल है। फिर अगले श्लोक में 38 नंबर श्लोक में बता रहे हैं कि द्वंदो दमयताम अस्मि, जिसको द्वंद देना जरूरी है, द्वंदो द्वंदो दमयताम अस्मि नीति अस्मि जिगीषताम मौनम चैवास्मि गुह्यानम ज्ञानम ज्ञानो बतामहम। भगवान बताए मैं शासनकारी शास्त्रा, मैं कंट्रोलर शासनकारी हूं, और कैसे निर्विशेष ज्ञान को स्थापा जाए गीता लेके से शंकराचार्य खोद जाने, ये तो कोई रास्ता ही नहीं, भगवान खोद करे। मैं शासनकर्ताओं में दंड हूं, शासन मैं देता हूं। एर जयसु व्यक्तिगणों की समाधि नीति, जो जय करना चाहे साम वेद भेद द्वंद नीति, अलग अलग तरीका से राजनीति सब, ये जो जय सूर्य हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र में जय होना चाहता है, इसमें समाधि नीति, साम मतलब मीठा बातें, साम भेद, इसके बाद भेद दिखाओ, इसके बाद द्वंद, समझा। पहले साम, प्रहलाद महाराज को ये जो शुक्राचार्यों का दो लड़का है पहले समझाया मीठा बात से, बेटा ऐसे कैसे हो सकता, ऐसे कैसे हुआ, तुम्हारा पास तो कोई नहीं है, कैसे तुम ऐसा बात समझाया। साम साम भेद द्वंदो, ये यू नो ऐसा किस्म का अलग अलग विचार आता है। तो ये जो है जो नीति रश्मि जिगी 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 शताम और मौनम चैवास्मि, व्रत में मौन एव गुज्ञानम गुप्त विषय में मैं मौन, गोपनीय विषय का अंदर मैं मौन, गोपनीय विषय का अंदर में मैं मौन व्रत हूँ, मौन रथ एव निश्चित रूप में। यार ज्ञान अवताम च ज्ञानी गण मध्यो ज्ञान अस्मि, भगवान ज्ञानमय है, ज्ञान का ज्ञाता भी है, ब्रह्म वस्तु स्वयं ज्ञानमय है और ज्ञान का ज्ञाता भी है। नीति जैसे शत्रु जय करने का नीति, इसमें साम दान भेद द्वंद होता है ना, साम मीठा दान दे, डोनेशन दे दिया, अरे तुमको ये देगे, तुम छोड़ के कौन है मेरा, ऐसे पहले मीठा बात समझाया, उसका हुआ नहीं, इसके बाद डोनेशन दिया, रिश्वत दिया, इसका बाद भेद ऐ सावधान रहना, भेद कर दिया, उसके बाद अंतिम में जब हुआ नहीं पनिशमेंट दे दिया। ये राजनीति है, ये सकल राजनीति है ना, पॉलिटिकल साइंस है नीति। शत्रु जय में ये सब चार काम में आता है, साम दाम भेद दंडो, ये सब नीति काम में आता है। अगले चलकर जज भगवान अगले श्लोक में कह रहे हैं जच्चापि सर्वभूतानां बीजं तद अहम अर्जुनो, हे अर्जुन, हे अर्जुन, जच्च ओपि जा किछु जो कुछ भी है सर्वभूतानां सर्वभूतेर बीज उत्पत्ति का कारण है, तत् अहम एव मैं ही हूँ, मया बिना हम छोड़ के
यत सत यहां होते पारे तत् चराचरम भूतम न अस्ति, ऐसा अनंत ब्रह्मांड कुछ कुछ है ही नहीं, ऐसा अनंत ब्रह्मांड कुछ है ही नहीं जिसका एग्जिस्टेंस है मेरे को मेरा छोड़ के। जच्चापि सर्वभूतानां बीजम तदहम अर्जुनो न तदस्ति बिना यत् सत् मया भूतम चराचरम। हे अर्जुन, सर्वभूत का अंदर में जब भी स्वरूप उत्पत्ति स्थान समय हूं, हम छोड़ के मेरे को छोड़ के उद्धव स्थान होते पारे ना, ऐसा कुछ है ही नहीं चराचर विश्व में, कुछ नहीं है ऐसा, कोई है कुछ है ही नहीं। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि नान्तो अस्ति, ये हमारा विभूति का, हमारा ये विभूति का कोई अंत नहीं है, मेरा ये विभूति का कोई अंत नहीं है। नान्तो नान्तो अस्ति ममो दिव्यानाम विभूतिनाम परंतप एसो एसो तुत उद्देश्यतः प्रक्तो विभूतेर विस्तारो मया नास्ति अंतो अस्ति ममो दिव्यानाम विभूतिनाम परंतप। मेरा अनंत विभूति का, मेरा अनंत विभूति का कोई एंडलेस है, ये कोई खत्म नहीं होने वाला। ऐसा तत् उद्देश्यतः, तुमको सामने रखकर तुम्हारा खातिर, ऐसो तत् उद्देश्यतः तुमको सामने रखकर प्रोक्तो बोला गया विभूते विस्तारो मया है, विस्तार करके बताए ये संभव नहीं है। नान तो उसमें विभूतेर विस्तारो मया, एक कोई विशेष विशेष बता दिया क्या कि तू आपको समझ में, हे परंतप हमार दिव्य विभूति का अंत नहीं है, हम यही जो कुछ भी विस्तार रूप से बताया वो कुछ भी नहीं है। मैं थोड़ा डिटेल्स बताने का कोशिश किया, नहीं किया तो डिटेल्स लगता है आपको, लेकिन इसका डिटेल्स नहीं होता। मैं ये जो कुछ भी आपको अभी विस्तारित रूप से बताया वो कुछ भी नहीं है, ये मेरा दिग्दर्शन संक्षेप, इसका अंत नहीं होने वाला, कहां से अंत हो। सो सावधान रहना, कहां तक हम बताते चले, कहां तक तू सुनते रहोगे। जज्जाद विभूतिमात सत्यम श्रीमद उर्जितो मेवो वा तत्तद देवावगच्छो त्वं ममो तेजो अंश संभवम। जद जद विभूतिमत् सत्यम श्रीमत् ऊर्जितमेव वा, जो जो किचु ऐश्वर्य युक्त है, प्रभावशाली है, श्री संपन्न है, प्रभावशाली है, अथवा अतिशय शक्ति संपन्न, ये सारे मेरा मेरा ही विभूति समझ के रहना। जद जद विभूतिमत् जद जद विभूतिमत् सत्यम श्रीमद उर्जितमेव वा तत्तद्देवावगच्छो त्वं ममो तेजो अंश संभवम, ये सारे मेरा तेज अंशों से समुद्भव हुआ है, अलग सा सेपरेट कोई एग्जिस्टेंस है नहीं। अंतिम में हार कर भगवान कह दिया कि देखो, हार कर मतलब ये कितना कहाँ तक बोले, इसलिए अंत कर दिया एवं कहने लगे अर्जुन को, अर्जुन कहां तक बताए हम, और तुम कहां तक सुनते रहोगे। अनंत मेरा विभूति है, इसका आदि अंत नहीं है, अनंत पारम किल शब्द शास्त्रम, अनंत मैं हूं, मेरा शब्द भी अनंत है, कहां तक तुमको कहते चले, इसका विराम नहीं है, इसका कोई विश्राम संभव नहीं है अर्जुन, इसका विराम नहीं है, ये संभव नहीं है, कहां तक जाए। तो अंतिम में भगवान कह दिया कि देखो, अथवा बहुनै तेन किंगतेन तवार्जुन विष्टव्याहमिदं कृष्णं मेकांसेन स्थितो जगत। अंतिम में भगवान कह दिया कि अथवा देखो, कहां तक जानोगे, कहां तक कहते रहे, अथवा बहुनै तेन किंगतेन, इतना जान के करोगे क्या, इतना जानकारी लेके करोगे क्या, अनुभव चाहिए ना,
इतना जानकारी लेके क्या करोगे, ये अनंत है, अनंत पारम किल शब्द शस्त्र, कहां तक बोलते चले, कोई विराम नहीं है। सागर है, अनंत सागर। अथवा बहुनई तेन किंग तेन तब अर्जुन, और इतना जानकारी लेके भी क्या करोगे, लिमिटेड जीव अर्जुन। अर्जुन जो है नरो नारायण सखा, नरो और नारायण दोनों, लेकिन इधर ये श्लोकों के द्वारा ये भगवान साबित करना चाह। ऐसे तो अर्जुन भगवान का पार्षद है और नरो नारायण रूप से अभी भी तपस्या कर रहे हैं, ठीक है चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये श्लोकों के द्वारा, ये श्लोकों के द्वारा मानो कि भगवान एक कंक्लूजन टर्न रहा है, देखा रहा है, अरे इतना छोटा जीव है, हैं इतना छोटा जीव है, कीड़े मकोड़े भी नहीं है, हैं ये सब इतना जानकारी लेके क्या करोगे, अथवा बहु नहीं तेन किंग है तेन तुम्हारे, लेके भी क्या फायदा है तुम्हारा, हैं उल्टा पागलपंती होगा, पागल बन जाए, अरे कहां तक चले। विष्टव्याहम अहम इदम कृष्णम एकांशे न जो, सिर्फ इतना जानकारी कर लो अर्जुन, जो कुछ भी मैं अब तक कहा वो कुछ भी नहीं, अरे कुछ भी नहीं, नहीं मैं ये कह रहा हूं कि कुछ भी नहीं, ये जो अनंत जड़ ब्रह्मांड देख रहे हो, अनंत ब्रह्मांड ये मेरा कृष्णम एकांशेन स्थित जगत, ये जड़ ब्रह्मांड जो अनंत ब्रह्मांड है मेरा एक पाद विभूति है, अर्जुन ये मेरा एक पाद विभूति मात्र है, हाँ ये मेरा एक पाद विभूति है, और कहां तक चलोगे तुम हे अर्जुन, इतना जानकारी लेके क्या पागल हो जाएगा। 11 नंबर देखिए भगवान अर्जुन पागल हो गया, अरे रुको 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 रुको, हमको दरकार नहीं है, क्षमा कर दो क्षमा कर दो, हमको जरूरी नहीं है विश्वरूप देखने का, नहीं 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 है ना, चतुर्भुजो शंख चक्र पदापत ये दिखा दे, हम भयभीत हो गया, हम भयभीत हो गया, छोड़ दो ये सब दरकार नहीं है, अरे बाप रे बाप रे, अनंत ब्रह्मांडो ये धूला धूला का मापी उड़ रहा है तुम में, अरे भगवान आप में अनंत ब्रह्मांड धूली कणा का मापिक चल रहा है, हाय भगवान, हे अर्जुन इसलिए कह रहा हूं, अर्जुन भगवान कह रहे हैं हे अर्जुन तुम्हारा इतना जानकारी लेके क्या फायदा, प्रसिद्ध प्रसिद्ध जगन निवास भगवान क्षमा करो प्रसन्न हो जाओ, मैं भयभीत हो गया, प्रसिद्ध प्रसिद्ध जगन्नाथ हे जगन निवास जगन्नाथ अब क्षमा कर दो, ये विश्वरूप का दरकार नहीं है, बहुत देख चुका, बाप रे बाप रे बाप रे, तेने वो रूपे न चतुर्भुजे न चार भुज तुम्हारा जो है प्रसिद्ध प्रसिद्ध जगन्नाथ से शांत सोम तुम्हारा नित्य स्वरूप ये दिखा दो, हम किस दरकार नहीं है, छोड़ो छोड़ो भी, अरे बहुत हो चुका, अरे भगवान क्या दिख रहा है, चार सितारे अनंत ब्रह्मांड सब सब मर रहा है, ये कुरुक्षेत्र में देखो सब मर रहा है, सब मर रहा है, मैं कर रहा हूं ये फलसी को जो है अभिमान गया ना अर्जुन, अब गया तो देखो ये ब्रह्म वस्तु, मैं ब्रह्म हूं परात्पर अखिलेश्वर पर ब्रह्म परात्पर अखिलेश्वर, अर्जुन तुम इतना जानकारी लेके क्या करोगे, क्या दरकार है तुम्हारा, मानो कि भगवान कह रहे हैं कि हे क्षुद्र जीव तेरा एडासिटी जो है इतना साहस है मेरे को भी मापना चाहे, गुरु वैष्णव भगवान को मापना चाहे नापना चाहे, कहां तक तेरा विचार है, कहां तक जाए तू, तेरा परिचय क्या है, कितना क्षुद्र है कितना नगण्य है, इनफिनिटेसिमल इनसिग्निफिकेंट फीचर है, इसको लेके तू इतना अभिमान दिखा रहे हैं, हिम्मत है, मैं समस्त जगत को ये जो अनंत ब्रह्मांड है जड़ जगत ये मैं ये मेरा एक पाद विभूति है, ओनली वन पार्ट विभूति ऑफ माई
total infinity energy. इसको ही देख नहीं पाते अर्जुन क्या करे तू अथवा बहुनै तेन किंगते न तवार्जुन विष्टव्याहमिदं कृष्णं मेकांशेन स्थित जगत। आई बात समझ में? इसीलिए सुखदेव गोस्वामी ने गाली दे दिया, जड़ जगत का जितना सारे कीड़े मकोड़े हैं, इतना बदमाश, इतना अभिमानी है, क्या संपत्ति है तेरा पास? वो एकदम फूंक जाएगा दो मिनट में। हरिश्चंद्र का संपत्ति फूंक गया था, कितना संपत्ति है, इतना अभिमान है, कितना विद्या है, इतना अभिमान है, हैं? इसीलिए सुखदेव गोस्वामी जैसा परमहंस महापुरुष ये भी गाली देना शुरू कर दिया। सीड़ो बराहोष्ट खरई संस्तुत पुरुष पशु न जात कर्ण पथो पेतो जातु नाम गदाग्रज वाच कल्प दुर्वश्य के पास इंद्र विवच पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमन। इसका साथ ही दसम अध्याय का समाप्त घोषित किया जाए आज। अगले दिन, अगले हफ्ता एकादश अध्याय का शुरुआत हो। इति श्रीमद् भगवद् गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्वायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे विभूति योगो नाम दशमो अध्याय समाप्तः। वांछा कल्पतरुस्य कृपासिन्धुभ्यो पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमः।